नमस्कार। एक लक्षण में आप देखेंगे लगातार खांसी होना। ऐसा लक्षण जिसमें खांसी तब तक होता रहे जब तक उल्टी ना हो जाए, और ऐसे खांसी को ठीक करता है मेजेरियम। केंद्रीय पटरी में एक और सिर्फ एक ही दवा का चयन किया गया है, वह है मेजेरियम। रूब्रिक आपको मिलेगा, कफ एग्रीवेट्स अंटिल वोमिटिंग। ऐसा कफ, ऐसा खांसी जिसमें तब तक खांसी होता रहे जब तक वोमिटिंग ना हो जाए, ऐसे खांसी को मेजेरियम होम्योपैथी दवा पूरी तरह से ठीक कर देता है। मेजेरियम 30 2 बूंद सुबह और शाम लेने से इस तरह का खांसी पूरी तरह जड़ से ठीक हो जाए।